अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप सारे ठीक ठाक हैं। मैं हूं आपका होस्ट इरफान और आप देख रहे हैं हमारा चैनल AJK इलेक्ट्रिक। फ्रेंड्स ये देखें जी, BLDC मोटर। फ्रेंड्स आज मैं लाहौर में चाइना स्कीम के अंदर आया हूं। चाइना स्कीम में हमारे दोस्त हैं वसीम भाई जो हैं ये BLDC मोटर तैयार करते हैं और ये भी कुछ अरसा 3-4 साल से BLDC मोटर पर काम कर रहे हैं और इससे पहले ये 3 फेज़ की वाइंडिंग करते हैं और DC वाइंडिंग के लिए ये इस पूरे एरिया में मशहूर हैं। काफ़ी अरसे से इनका काम चल रहा है और माशाल्लाह इनका काम बहुत ज़बरदस्त है। तो हमें पता लगा कि जी ये यहाँ पर चाइना स्कीम जो है हमारा शुमाली लाहौर इस एरिया में ये BLDC मोटर भी रेडी कर रहे हैं, तो हमने सोचा क्यों ना इनकी भी वीडियो बनाई जाए। आज हम अपने जो पंखा है रॉयल फ़ैन उसको हम DC इन्वर्टर फ़ैन में चेंज करेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें और दूसरों के साथ फ्रेंड्स के साथ उसको शेयर भी करें। किसी भी किस्म की इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो नीचे मैं आपको नंबर दे दूंगा वसीम भाई का, तो आप वसीम भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। छोटे भाई को साथ ले लिया कि चल भाई पंखा लेकर चलते हैं। सबसे पहले मुगलपुरा से नाश्ता किया और उसके बाद हम निकल पड़े चाइना स्कीम वसीम भाई की तरफ। रॉयल फ़ैन हमने स्विच ऑन कर दिया है। अब हम इसकी चेक करते हैं कि ये पहले कितने एम्पियर ले रहा है। तो ये 0.32 एम्पियर्स ले रहा है। आलमोस्ट तकरीबन ये 65 से 70 वाट के करीब ये ले रहा है, जैसा कि इसकी बॉडी पे भी लिखा है, लेकिन अभी ब्लेड्स नहीं लगे। तो ब्लेड्स के बगैर तो ये वाकई 60 से 70 वाट ले रहा है। ओके,
डालेंगे ना।
भाई कैसे हैं आप, ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा वसीम भाई, कमाल कर दिया आपने, ज़बरदस्त किस्म का आपने, जो हमारा फ़ैन था आज वो आपने उसको नई ज़िंदगी, नई रूह बल्कि उसमें डाल दी है। तो बताएं ये कब से आप काम कर रहे हैं? ये सर एसीडीसी करने वाला जो काम है ना कन्वर्जन का, ये हम 2 साल से कर रहे हैं काम। अच्छा 2 साल से माशाल्लाह काम कर रही हैं। जी। तो सर कैसा फीडबैक आ रहा है इसका? बड़ा पॉजिटिव फीडबैक इसका आ रहा है। जिन लोगों को हमने करके दिए हैं उनका बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस है, बिलों के वाले से भी और स्पीड के वाले से भी। अच्छा तो सर मुझे बताएं बिल में कितना किसमें फ़र्क पड़ जाता है सर? 50 से 60%। 50 से 60%, यानी कि जहाँ पर आपने एक एसी फ़ैन चलाना है वहीं पर आप ये 2 पंखे चला सकते हैं। जी। मतलब जहाँ पर आपका अगर पंखों की वजह से आपका जो बिल है वो 8000 आ रहा है, तो इसका मतलब कि वो 4000 बिल आना शुरू हो जाएगा। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। रिमोट में आपके पास ना ऑप्शन है ऑन ऑफ करने की भी और स्पीड कम ज़्यादा करने की भी। सर ये मैंने बड़ी अच्छी ऑप्शन देखी है सर। इस किट में एक बड़ी ज़बरदस्त ऑप्शन है, ये जो इसके रिमोट के अंदर 1 आवर 2 आवर यानी कि 1 घंटा 2 घंटे 4 घंटे 6 8 घंटे, इसका सर क्या मकसद है? सर जिस तरह एसी में आप टाइमर लगा लेते हैं कि 2 घंटे चलने के बाद बंद हो जाए या 4 घंटे चलने के बाद या 8 घंटे बाद चलने के बाद बंद हो जाए, तो चाइना ने इसमें भी टेक्नोलॉजी इंस्टॉल करके भेज दी है कि आप इसको जितने घंटे के लिए चलाना चाहें आप उसका टाइमर सेट कर दें उतने घंटे पे, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। भाई मैं ये देख रहा हूँ पीछे माशाल्लाह आपने बड़े ग्राइंडर और ये वेल्डिंग मशीन प्लांट और ये बड़ी मुख्तलिफ किस्म की मोटरें वगैरह रखी हैं, क्या आप इस पर भी काम करते हैं? जी सर, हम ग्राइंडर मशीनों की, डिमोशन हैमर्स की रिपेयरिंग का टोटली काम कर रहे हैं। इसके अलावा 3 फेज़ मोटर का 1 HP से लेके तो 100 HP तक, और वेल्डिंग जो वेल्डिंग प्लांट्स हैं, ये जो हैं इन्वर्टर वेल्डिंग प्लांट्स, हम इनकी रिपेयरिंग का भी काम कर रहे हैं। मतलब है कि ग्राइंडर मशीनें, उसके अलावा हैमरिंग मशीनें जितनी हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की हैं, और ये वेल्डिंग प्लांट्स जितने हैं सारे के सारे आप इसके ऊपर वाइंडिंग वगैरह भी कर रहे हैं और सारा इसको रिपेयर भी कर रहे हैं। रिपेयरिंग की सर्विस हम, और आप बता रहे हैं 3 फेज़ मोटर्स है उस पर भी आप काम करते हैं? जी सर। ठीक है सर, आपको ये काम करते कितना अर्सा हो गया? ये काम करते हुए तकरीबन 23 साल हो गए। माशाल्लाह 23 साल हो गए आपको ये काम करते हुए। और सर आपकी शॉप का एड्रेस क्या है सर? हमारी शॉप का एड्रेस है मेन चाइना स्कीम रोड है, सीको फैक्ट्री वाला रोड, ये मशहूर है, ठीक है, और नज़द अल्लाह होटल, यानी कि चाइना स्कीम सीको फैक्ट्री वाला रोड नज़द अल्लाह होटल। जी ठीक है सर, आपका टेलीफोन नंबर सर? 0322 5748 ठीक हो गया। वसीम भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपसे बात करके और आपका काम देखकर बड़ा मज़ा आया। बाकी व्यूअर्स बताएंगे कि उनको जी आपका काम देखकर कितना मज़ा आया, और इंशाल्लाह किसी ने भी अगर AC DC फ़ैन का लाहौर में अगर काम करवाना तो इंशाल्लाह वो आपसे ज़रूर रब्ता करेगा। जी इंशाल्लाह। अच्छा सर, मुझे एक आखिरी बात है, क्या ये किट अगर किसी दूसरे शहर में मंगवानी हो किसी ने तो ये प्रोवाइड भी कर देंगे आप? जी हम इसका सामान सेल भी कर रहे हैं। अच्छा। इसके स्टेटर वगैरह मैग्नेटिक जो इसके हैं, और इसकी किट भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं। मतलब है कि दुकानदार हजरात हमसे ये सामान लेना चाहते हैं, वो खुद से AC/DC पंखे, पुराने पंखों के AC/DC पंखे करना चाहते हैं, तो हम इसका सामान भी प्रोवाइड कर रहे हैं। ठीक है, तो जो आप नंबर आपको दिया गया है उस नंबर पे दुकानदार हजरात हमसे रब्ता करके कीमतों की इंक्वायरी कर सकते हैं। खोल